हेलो दोस्तों, मैं लेकर आया है निंजा बाइक। देख सकते हो कावासाकी निंजा बाइक लेकर आया है 1008 सीसी का। देख सकते हो येलो कलर करे लेकर आया है। इसको हम फिटिंग करने वाले हैं। पहले सब कुछ नाट वगैरह सब कुछ लगाना है। पहले इसको लगा लिया तो इसका ठीक से सब कुछ लगाना है हमको। लगाने के बाद हम इसको ऑन करेंगे। अभी ऑन करेंगे, ऑन हो गया तो इसके ऊपर हम अभी चढ़ने वाले हैं। देख सकते हो इधर पे हम अभी चढ़ेंगे। वाओ, मजा आ लगे। ओ नो,